नमस्कार आदाब, आप देख रहे थे कोलकाता न्यूज। महानगर कोलकाता के नारकोलडांगा इलाके में 29 नंबर वार्ड में विजय सम्मेलन मनाया गया, जिनमें बड़े बड़े सियासती कारकुन भी दिखे, जिनमें वार्ड प्रेसिडेंट दुलाल साहा, शेख इमरान, कमालुद्दीन, कोऑर्डिनेटर राजेश खन्ना, कोऑर्डिनेटर शपथ समद्दार, कोऑर्डिनेटर अमल चक्रवर्ती भी दिखे। सब ने अफसोस जताया कि उनके बीच अब मंत्री सुब्रत मुखर्जी नहीं रहे। आइए देखते हैं पूरी रिपोर्ट। आज विजय सम्मेलनी 29 नंबर ब्लॉक है, खूब भालो उद्योग, एटाई बांग्लार संस्कृति, एटाई बांग्लार कृष्टि परम्परा जे आमरा दुर्गा पूजार पर विजय सम्मेलनी करी, ईदर पर ईद मिलन उत्सव करी। आमरा छठ पुजो थेके शुरू करे गुरु नानक बार्थडे, जीशु ख्रीष्टर जन्मदिन थेके शुरू करे आमादेर श्यामा पुजो, दुर्गा पुजो, सब पुजोतेई सब धर्मेर अनुष्ठानेई আমাদের মিলিত হওয়ার চেষ্টা এবং সমস্ত মানুষকে নিয়ে চলার চেষ্টা করি। এটা মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের আদর্শ। বাংলার সংস্কৃতি, বাংলার কৃষ্টি, বাংলার পরম্পরাকে আমরা এগিয়ে নিয়ে যেতে বদ্ধপরিকর। আজকে 29 নম্বর ব্লক তৃণমূল কংগ্রেস, তৃণমূল যুব কংগ্রেস, পরেশ পালের উদ্যোগে যে বিজয়া সম্মেলনের আয়োজন, এটা সার্থক হোক এই কারণেই যে এখানে হিন্দু, মুসলিম, শিখ, ইসাই সকলে মিলে থাকি আমরা একসাথে ভাই ভাই, এখানে কোনো বিভেদ নাই। আমাদের সেই লক্ষ্য রেখেই চলতে হবে। কিছু কিছু মানুষ আছে আমাদের মধ্যে বিভেদ সৃষ্টি করার চেষ্টা করে, এই কতিপয় ব্যক্তিত্ব যারা বিভেদ সৃষ্টি করার চেষ্টা করে, ঈশ্বর আল্লাহর কাছে এই প্রার্থনা করব তাদেরও যেন শুভবুদ্ধি হয়, তারাও যেন উন্নয়নের যোগ্যে একসাথে সামিল হয় এবং আমাদের এই 29 নম্বর ওয়ার্ড আমাদের এই বাংলাকে এগিয়ে নিয়ে যেতে, বিশ্ব বাংলার পথে এগিয়ে নিয়ে যেতে সহায়তা করে। সুব্রত মুখার্জির জন্য আমার বলার ভাষা নেই। যেদিনকে ঘটনা ঘটে, কালী পুজোর দিন আমি পিজি হসপিটালে গিয়েছিলাম, সমস্ত প্রোগ্রাম ছেড়েই চলে গেছিলাম। সুব্রত মুখার্জি প্রত্যেক বছর 14ই আগস্ট রাত্রি 11:30 বাজলেই আমার কাছে হাজির হতো। আমার এখন ভাষা নেই যে আমি আর কাকে ডাকবো। একটা গার্জিয়ানকে আমরা হারালাম, রাজনৈতিক অভিভাবক, এবং বাংলা হারালো একজন দক্ষ প্রশাসক এবং দক্ষ রাজনীতিবিদ। সুব্রতদা এমন একজন মানুষ ছিলেন, যেমন রসিকতা করতেন তেমন তিনি খুব সিরিয়াসও ছিলেন, এবং সব কিছু মিলেই আমরা সুব্রতদার সাথে কাজ করে খুব আনন্দ পেয়েছিলাম। আমাদের বলতে গেলে সময় অনেক লেগে যাবে সুব্রতদার সম্মিলিত। আমি স্বপন সমাদ্দার, বর্তমানে কোঅর্ডিনেটর এবং উত্তর কলকাতা আইএনটিসির সভাপতি। মেসেজ একমাত্র সুব্রত মুখার্জির কথা যেটা বললেন, সুব্রতদা আমাদের দলের প্রিয় নেতা এবং সিনিয়র নেতা, এবং মমতা দিয়ে নিজে স্বীকার করেছে আমার রাজনীতি গুরু। সুব্রতদার কাজ দিয়ে অনেকে শিক্ষা পেয়েছে কীভাবে রাজনীতি করতে হয়, আমিও সেটা পেয়েছি। আমি ওনার সঙ্গে, উনি যখন মহাজাতি সদনে বসতেন, ছাত্র পরিষদ করতেন, তখন থেকে আমার পরিচয়। আমি ছোটোবেলা দিয়ে যখন ছাত্র পরিষদ করি, মহাজাতি সদনে যেতাম, তখন প্রিয় সুব্রতর নাম ছিল, প্রিয় সুব্রত এক নাম। বড়বাজারে যখন ফুড নিয়ে আন্দোলন হলো, বড়বাজারে সে বাচ্চাদের ফুড পাওয়া যাচ্ছিল না, তখন ওনারা আন্দোলন করেছিল, জোর আন্দোলনে সেই বাস ট্রাম ভাঙা হয়েছিল, ওই আন্দোলনে আমি অংশগ্রহণ করেছিলাম। এবং সুব্রতদা এমন কর্মীদের ভালোবাসে, এবং যারা তার কাছে না গেছে বুঝতে পারবে না এই ধরনের নেতা, এবং সে কোনো দিন খারাপভাবে পরিচালনা করায় না, যার জন্য আজকে আমরা কোঅর্ডিনেটর হতে পেরেছি 14 নম্বর ওয়ার্ডে, এবং তার নির্দেশ আমরা অনেকগুলো স্মরণ করি এবং তাকে আমরা সবসময় স্মরণ করবো। আজকে আমাদের মধ্যে নেই, আমাদের অনেক মিস হচ্ছে, যার জন্য আমাদের দলেরও ক্ষতি হচ্ছে। উনি এতগুলো দপ্তর সুন্দরভাবে সামলেছেন, পঞ্চায়েতের মতন দপ্তর যে গ্রাম বাংলায় এত সুন্দরভাবে মানুষের কাছে পৌঁছে দিয়েছে, সেই মমতা ব্যানার্জির কাজগুলো সুব্রতদা জায়গা পূরণ করা অনেকটা ক্ষতি হয়ে গেল। আমি 14 নম্বর ওয়ার্ডের কোঅর্ডিনেটর, এবং অমল চক্রবর্তী বর্তমানে কোঅর্ডিনেটর আছে। ইয়ে যে সম্মেলন হ্যাঁ, বিজয়া সম্মেলন হ্যাঁ, দুর্গা পূজা, কালী পূজাকে বাদ মে, ছঠ পূজাকে বাদ মে, হাম সব জব ইকট্ঠে হতে হ্যাঁ, कि जो विजया सम्मेलन है, दुर्गा दुर्गति नाशिनी, तो दुर्गति नाश करने के लिए जो पूजा का अनुष्ठान किया गया, उसमें हम सब मिलकर इकट्ठे होते हैं माँ की आराधना करने के लिए,
और हमारी जननेत्री का भी आदेश है कि सब जनता के साथ में हम सब जुड़े रहें। तो हमें बड़ी खुशी है कि हमारे विधायक परेश पाल जी के नेतृत्व में और हमारे बोर्ड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के सदस्य सपन समद्दार जी के साथ में हम सब जुड़ गए हैं और ये जो 29 नंबर वार्ड है यहाँ पर हम लोग बराबर आते रहते हैं। तो ऑर्गेनाइजर्स दुलाल साहब यही तो हमारे सामने खड़े हैं, इमरान भी हैं और भी हमारे सभी साथी लोग यहाँ पर मौजूद हैं। ये जो विजया सम्मेलनी का आयोजन किया गया है, हम सब इकट्ठे मिलकर माँ की आराधना करते हैं और माँ से यही प्रार्थना करते हैं कि कोरोना से विपत्ति से हम लोग को जल्द से जल्द छुटकारा दिलाए और हमारी जननेत्री ममता बनर्जी के हाथों को हम सब मिलकर मजबूत कर सके। क्या लगता है आपको 29 नंबर वार्ड में काम नहीं हुआ है? सुनिए, इस बारे में तो मैं कुछ विशेष नहीं कहना चाहूँगा। ये आज जो विजया सम्मेलनी का उत्सव है, ये मिलने जुलने का उत्सव है। मैं तो यही कहूँगा, बंद है मुट्ठी तो लाख की, खुल गई तो खाक की। तालियां मारने की कोई जरूरत नहीं है। हमारी जननेत्री ममता बनर्जी और हमारे युवा नेता है अभिषेक बनर्जी, उनके नेतृत्व में हम सब मिलकर इकट्ठे होकर अपने प्रोग्राम में इकट्ठे होते हैं ताकि हम सब मिलकर अपनी जननेत्री ममता बनर्जी के हाथों को मजबूत कर सकें। बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग बराबर हर साल विजय सम्मेलन करते थे, दो साल हम लोग नहीं कर सके कोरोना के लेके। इस साल हम लोग इस प्रोग्राम को किए हैं। इस इलाके में हिंदू मुस्लिम सभी तमाम भाई हम लोग मिलकर इस प्रोग्राम का एक उत्सव करते हैं, जैसे ईद मिलन करते हैं, ये विजय उत्सव भी हम लोग करते हैं सब कोई मिलकर। अल्हम्दुलिल्लाह इलाका में मोटा मोटी हर चीज़ अपनी जगह पर कायम है। सिर्फ आज बहुत तकलीफ़ और अफसोस हुआ कि हमारे MLA परेशदा हमारे बीच में नहीं है, उनका तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए वो नहीं आ सके। हम लोग आज बहुत अफसोस, यही कह के मैं अपनी बात करता हूँ। शेख कमालुद्दीन सिद्दीकी। आज जो प्रोग्राम हो रहा है किस सिलसिले में हो रहा है? आप लोगों को पता है, मगरबी बंगाल के वजीर आला, माँ माटी मानुष के नेत्री, अखिलतियों के नेत्री ममता बनर्जी और यूथ आइकॉन श्री अभिषेक बनर्जी के नेतृत्व में पूरे मगरबी बंगाल में विजय सम्मेलन का त्यौहार मनाया जा रहा है। पिछले दो साल हम लोग कोरोना काल के वजह से सब त्यौहार नहीं मना सके थे, इसीलिए इस बार हम लोग छोटे करके जिसमें कोरोना प्रोटोकॉल भी मेंटेन हो, इसीलिए हम लोग ये त्यौहार मना रहे हैं। और ये एक तहजीब है बंगाल की, जिसमें हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब साथ साथ भाईचारगी से रहते हैं, यही मगरबी बंगाल की तहजीब है। इस चीज़ को माँ माटी मानुष की नेत्री ममता बनर्जी पूरे हिंदुस्तान में फैलाने की काम कर रही है और पूरे हिंदुस्तान में तृणमूल कांग्रेस का झंडा लहरा रहा है। दोस्तों, जिस तरह से आपका स्पीच मैंने सुना कि 29 नंबर वार्ड में जो है इसलिए ऐसा काम नहीं हुआ है और यहाँ पे इनके कैंडिडेट को लाना चाहिए, तो कौन है वो कैंडिडेट? देखिए, हम लोग यहाँ 29 नंबर वार्ड जो काउंसिलर का काम होता है, KMC का, कॉरपोरेशन का, रास्ता घाट, बिजली, पानी, लैटरिन, ये सब मसला मसाइल है, ये सब कुछ भी हल नहीं हुआ है। हमारे वार्ड के जो काउंसिलर है वो सिर्फ लोगों को वादा देते हैं, हम कर देंगे, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, मगर कोई काम नहीं होता है। वो आप लोग वार्ड में सर्वे करके भी देख सकेंगे, सब जगह में पूरा करकट कचरा सब जगह फेंका हुआ है। इसीलिए हमारे पार्टी के आला जो कैंडिडेट भी देंगे, TMC पार्टी की तरफ से जो कैंडिडेट आएगा 29 नंबर ब्लॉक तृणमूल कांग्रेस उसके लिए जद्दोजहद लगा देगा, जान लगा देगा, जिस तरह किसी भी तरह से TMC कैंडिडेट को यहाँ पर जिताना है।